देखो आज हम आए हुए हैं प्लम्बर की दुकान पर सामान लेने के लिए। हम आपको ये गाड़ी है हमारी, देखो सामान लेने के लिए आए। और देखो ये इंडियन सीट रखी है सामने, ये वॉश बेसिन वगैरह हैं, पाइप हैं। देखो प्लम्बर की दुकान पर आए हुए हैं हम सामान के लिए। देखो ये है इनके सामान के सामने मालिक स्टील का इतना भारी कितने रुपए का है ये किस काम में आ रहा भैया सामान। ये है, ये कंसील्ड है। कंसील्ड क्या होता है? सावर सीज रहा है फुहारा हैं फुहारा? अच्छा फुहारा कहाँ लिया तुमने? फुहारा ना लिया है तो लो हैं, ओ भैया लो ले लो फुहारा भी ले लो। बात के प्लास्टर का हाल है भैया। चलो चलो ये देखो इनकी फिटिंग हो रही है साहब, मालिक साहब हैं। देखो और ये वॉश बेसिन लग रहे हैं, शीशे वगैरह हैं ये सब। ये 1300 रुपये की, 1500 रुपये की MRP की है ये। 1500 रुपये को एक पड़ेगा। तो ये मुर्गे लग रहे हैं। यार मैं वो भी सामान ले जाऊंगा यार अभी बहुत। ये पाइप है, कोई सा पाइप चाहिए अपोलो, PPR, CPVC, BBC, किसान वगैरह का। अब हाँ यार बुलाओगे कैसे लेगा वो? अगर कोई सामान चाहिए तो टंकी फिटिंग के लिए संपर्क करें। 100 रुपये लेगा यार, के सामान चले जाते थे यार, फिर किराया जाएगा। सामान कैसे जाएगा फिर ये?